सर्दियों में खांसी क्यों आती है और इसे कैसे ठीक करें। सर्दियों में ठंडी और सूखी हवा हमारे गले और फेफड़े को प्रभावित करती है। जब हमारी श्वसन नालियाँ सूख जाती हैं तो इन्फ्लामेशन बढ़ता है, जिससे खांसी होती है। यह शरीर का एक स्वाभाविक प्रतिक्रिया है ताकि हमारी एयरवेज साफ रह सके। इसे ठीक करने के लिए पर्याप्त पानी पिएं, भाप लें। गर्म भाप लेने से गले की सूजन कम होती है। शहद और नींबू ये प्राकृतिक एंटीसेप्टिक होते हैं। तो ये थे सर्दियों में खांसी के कारण और उपाय। स्वस्थ रहें और खुश रहें। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।